हेलो नमस्कार साथियों, एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब परिवार भारद्वाज अड्डा पर। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रेलवे एनटीपीसी सीवीटी 2 की डेट डिक्लेयर हो चुकी है। जो विद्यार्थी लेवल 4 और लेवल 6 के पेपर में सीवीटी 1 में उत्तीर्ण हुए हैं, उनकी एग्ज़ाम डेट है आपकी 9 मई और 10 मई। तो सभी विद्यार्थियों से मेरा विनम्र निवेदन है कि आप अपनी तैयारी को बरकरार रखें और अपना ध्यान से पेपर दें और सफलता को प्राप्त करें। हम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। धन्यवाद।